हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शुभम और मैं आप लोगों के लिए अच्छी खुशखबरी लाया हूँ, ख़ास करके ITI वालों के लिए। क्योंकि वेस्टर्न रेलवे लाया है ITI अप्रेंटिस, जो कि आज से ही शुरू किया गया है। तो इसकी नोटिस के लिए आपको सबसे पहले गूगल पे जाना होगा। गूगल पे जाने के बाद rrc-wr.com वेबसाइट है, ये खोलना होगा। उसके बाद थोड़ा सा वेट करें, वेबसाइट खुल जाएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ देखिए फर्स्ट में ही लिखा हुआ है अप्रेंटिस ईयर 21-22, तो इसमें आपको क्लिक करना है। और यहाँ देखिए फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ है क्लिक हेयर टू अप्लाई ऑनलाइन, तो इसे मैं बाद में दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको सेकेंड वाले लाइन पर क्लिक करना होगा, इसमें लिखा हुआ देखिए क्लिक हेयर टू व्यू डाउनलोड एंड नोटिफिकेशन। उस पर मैं क्लिक करता हूँ। ये देखिए नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गया। यहाँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए शुरू में ही लिखा हुआ है ओपनिंग डेट एंड टाइम 25/5/2021। ये आपका आज से ही शुरू किया गया है और इसका लास्ट डेट है 24/6/2021। और देख सकते हैं आप यहाँ एज 15 ईयर से 24 ईयर मांग रहा है। SC/ST वालों के लिए 5 ईयर और OBC वालों के लिए 3 ईयर का छूट दिया गया है। उनको 3 ईयर 5 ईयर का छूट मिलेगा। और यहाँ थोड़ा सा नीचे करें, आपको दिखेगा कि 10 में क्वालिफ़िकेशन आपका जो मांग रहा है वो 10 में 10+2 होना चाहिए, जिसमें 50% मार्क्स होना चाहिए मिनिमम। और ITI में फिटर पास होना चाहिए। फिटर ट्रेड, वेल्डर, अलग अलग ट्रेड दिया हुआ है। आप देख ले आपका कौन सा ट्रेड है, उस ट्रेड पे आप फॉर्म भर सकते हैं। और आपका इसका एफिलिएटेड NCVT और SCVT होना कंपलसरी है। और थोड़ा सा नीचे जाएँ, यहाँ आपको दिखेगा एप्लीकेशन फ़ी। जनरल का एप्लीकेशन फ़ी है 100 रुपीज़ और SC/ST वालों के लिए कोई फ़ी नहीं है। ये आप लोग के लिए फ्री है, सिर्फ जनरल वालों के लिए 100 रुपये लगेगा। मेडिकल फिटनेस वो सब आप देख ले, वो सब आपका जब हो जाएगा उसके बाद आपको जाके वहाँ जमा करना होगा। थोड़ा सा और नीचे आए, मोड ऑफ सिलेक्शन, ये आप पढ़ लीजिएगा, पूरा लिखा हुआ है इसमें किस तरह का होकर रिटन टेस्ट और वाइवा लिखा हुआ है। देयर विल बी नो रिटन टेस्ट वाइवा, रिटन टेस्ट और वाइवा लिखा हुआ है, ये आपका नहीं होगा। ये शायद एप्लीकेशन नीड टू सेंड एनी एप्लीकेशन। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें रिटर्न और वाइवा कुछ नहीं होगा। ये शायद मेरिट लिस्ट पे ही आपको वो लोग सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ देखिए कैलकुलेशन ऑफ मार्क्स दिया, वो आप पढ़ लीजिएगा। उसके बाद ट्रेनिंग पीरियड आपको 1 ईयर का होगा। इसमें आपको कुछ स्टाइपेंड जो अप्रेंटिसशिप एक्ट के थ्रू होता है वो आपको मिल जाएगा। 1 साल तक आपको पूरा मिलेगा। मोड ऑफ एप्लीकेशन ऑनलाइन है, वेबसाइट आपको दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूँगा मैं। उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड देखिए, 10 का मार्कशीट मांगा है, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट मांगा है, ITI का मार्कशीट। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट आपका अगर है तो आपको देना होगा, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है तो देना होगा। उसके बाद थोड़ा सा और नीचे आए, थोड़ा सा और नीचे करते करते आपको यहाँ पर आपको सीटें दिखाई देगी। जो सबसे पहले मुंबई डिवीज़न में आपको फिटर में, वेल्डर में, कारपेंटर में इतनी सीटें हैं। जनरल, SC OBC का आप सीट देख लीजिए। इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में इतनी सीटें हैं, इंजीनियरिंग में इतनी सीटें हैं। ये सब आप देख लें, अपने हिसाब से चेक कर लें कौन सा डिवीज़न में कितना सीट है, उस हिसाब से आप अपना फॉर्म फिलअप करें, जिससे आपका चांसेस होने का बढ़ जाएगा। थोड़ा सा नीचे करें कि देखिए सारा डिवीज़न का दिया हुआ है, कौन सा डिपार्टमेंट में कितनी सीटें हैं, सारा देख लें। और मैं आपको सारा कुछ दे दूँगा। और आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो और नई नई जानकारी के लिए आप मुझे लाइक करें, मेरे चैनल को लाइक करें और मुझे सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें आगे की वीडियो के लिए। और थैंक यू। मैं अगली वीडियो पे आपको अप्लाई ऑनलाइन का फॉर्म डिटेल दे दूँगा, कैसे फॉर्म भरा जाता है। थैंक यू दोस्त।